अगर आपके पास जो पेट है वो पग डॉग है या फिर अगर आप पग डॉग लेने की सोच रहे हैं, देन दिस वीडियो इज फॉर यू। हेलो एवरीवन, दिस इज डॉक्टर अनिरुद्ध मित्तल और आज मैं आपको पग डॉग की जो हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं उनके बारे में बताऊंगा। द फर्स्ट पॉइंट इज स्किन एंड टेल प्रॉब्लम्स। पग डॉग के अंदर आपने जब जैसे नोटिस किया हो तो उसके जो फेस है उसके फेस के अंदर फोल्ड्स होते हैं। अब उन फोल्ड्स के अंदर क्या होता है, जब हम उनको नहलाते हैं तो नहलाने के बाद जब हम उनको ड्राई करते हैं, ड्राई करने के बाद हम उन जो फोल्ड्स हैं उन पे जनरली हम भूल जाते हैं, उनको अच्छे से साफ नहीं करते, तो जिसकी वजह से क्या होता है कि वहाँ पे मॉइस्चर रह जाता है एंड वो इवेपोरेट नहीं हो पाता है। तो जब वहाँ पे मॉइस्चर रह गया वो मॉइस्चर की वजह से क्या होगा कि वो एक मीडियम जनरेट करेगा बैक्टीरिया की ग्रोथ के लिए। अब जब वहाँ पे बैक्टीरिया ग्रो हो जाएगा तो वो फिर वहाँ पे स्किन प्रॉब्लम कोज करेगा, जिसको हम पायोडर्मा बोलते हैं या फिर हम उसको स्किन फोल्ड डर्मेटाइटिस भी बोलते हैं। अब ये जो प्रॉब्लम है ये सिर्फ एक उसके स्किन फोल्ड्स यहाँ पे ही नहीं होता, उसके अलावा उनके जो पोज होते हैं, पोज के अंदर जो उनके पंजों के बीच में जो ये जगह होती है, जनरली यहाँ पे भी हम अच्छे से साफ नहीं कर पाते, यहाँ पे भी हो सकता है, या फिर जो उसकी टेल होती है, जैसे आपने नोटिस किया है तो जो पग की जो टेल है वो कर्ल्ड टेल होती है। अब कर्ल टेल होने की वजह से आपने उसको हम क्यू कर्ल भी बोलते हैं। जो क्यू कर्ल होने की वजह से जो उसके टेल का जो बेस है उस बेस के अंदर आपने नोटिस किया हो तो उसकी जैसे बॉडी से टेल ऐसे आती है तो यहाँ पे भी एक फोल्ड बनता है। तो नहलाने के बाद हम जनरली उसको वहाँ से भी साफ करना भूल जाते हैं, तो वहाँ पे भी मॉइस्चर इकट्ठा हो सकता है एंड सिमिलरली वहाँ पे भी पायोडर्मा या स्किन प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये सब जो प्रॉब्लम्स हैं ये बेसिकली मॉइस्चर रह जाने की वजह से होती हैं। अब इनके अलावा जो पग डॉग्स होते हैं वो जनरली उनकी जो इम्यूनिटी होती है बॉडी की वो कम होती है। अब कम इम्यूनिटी होने की वजह से उनकी और भी स्किन प्रॉब्लम्स जो है वो कॉमन हो जाती हैं, जैसे कि रिंग वॉर्म्स हम बोलते हैं। अब रिंग वॉर्म्स क्या होता है, वो एक फंगल इन्फेक्शन होती है। उसमें क्या होता है कि उसकी बॉडी के ऊपर जगह जगह पे स्पॉट्स बन जाते हैं, जहाँ पे जगह जगह पे आप कह लीजिए कि स्पॉट्स बन जाएंगे जहाँ पे बाल नहीं होते। अब इसके अलावा एक डिमोटिकोसिस हो सकता है। डिमोटिकोसिस किसकी वजह से होता है, वो एक पैरासिटिक इन्फेक्शन है जो कि डिमोडेक्स की वजह से होता है। अब जो ये डिमोडेक्स है ये बॉडी के अंदर नेचुरली प्रेजेंट होता है आपके डॉग की। अब जब उसकी इम्यूनिटी कम हो जाती है, इम्यूनिटी कम होने की वजह से जो ये डिमोडेक्स है ये बॉडी में ग्रो करना शुरू कर देता है, जो कि फिर पूरी बॉडी में एक स्किन की एलर्जी कॉज कर देगा। अब ये जो सब चीज़ें हैं ये जो पग के अंदर बहुत कॉमन इश्यूज होते हैं। अब इनके लिए आप क्या कर सकते हैं, इनकी ट्रीटमेंट के लिए आप जनरली क्या करेंगे, आपको पहले तो डायग्नोस करना बहुत ज़रूरी है कि जो उसकी स्किन की ये प्रॉब्लम है ये किसकी वजह से, बैक्टीरियल है, फंगल है कि पैरासिटिक है। तो जब आपने डायग्नोस कर लिया, उसकी डायग्नोस करने के बाद फिर उसको उसके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट होगी कि उसको आपने अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो आप उसको सिस्टेमिक एंटीबायोटिक्स के साथ टॉपिकल एंटीबायोटिक्स भी देते हैं हम। अगर फंगल है तो एंटी फंगल सिस्टेमिक एंटी फंगल टैबलेट्स के साथ हम उसको टॉपिकल एंटी फंगल ऑइंटमेंट्स देते हैं। पैरासिटिक है तो एंटी पैरासिटिक हम शैम्पूज या स्प्रेज हम देते हैं। तो ये सब चीज़ें सिर्फ तभी जब आपने उसको डायग्नोस कर लिया प्रॉपर कि उसको प्रॉब्लम एक्चुअल में है क्या, उसके अकॉर्डिंग आप उसकी ट्रीटमेंट शुरू कर सकते हैं। सेकेंड प्रॉब्लम इज ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स। अब पग्स का जो है वो बेसिकली जेनेटिकली जो पग्स की जो ट्रैकिया है वो बहुत छोटा होता है। अब उसकी वजह से क्या होगा कि उसकी वजह से उसको ब्रीदिंग प्रॉब्लम जनरली रहती हैं। अगर आपने कभी नोटिस भी किया हो, जो पग डॉग्स होते हैं वो मैक्सिमम जो पग डॉग्स हैं उनकी स्नोरिंग की बड़ी हैबिट रहती है, वो रात को खराटे बहुत मारते हैं। तो वो बेसिकली उसका रीज़न क्या है, उसका जो जेनेटिकली जो उसका आप कह लीजिए एयरवे जो पैसेज है वो छोटा होने की वजह से जेनेटिकली ये जो एयर है वो आने के वक्त मतलब जो वो इनहेल करता है, जो एक्सहेल करता है वो टक्कर खा के आती है, तो उसकी वजह से उसको जनरली स्नोरिंग की प्रॉब्लम रहती है। तो इसके अलावा और भी बहुत सारी जेनेटिकल प्रॉब्लम्स हैं पग्स के अंदर जिसकी वजह से उसको ब्रीदिंग की प्रॉब्लम जनरली रहती ही रहती है। तो वो जेनेटिकल प्रॉब्लम्स के लिए आप बेसिकली कुछ खास ज़्यादा कर नहीं सकते हैं, लेकिन अगर वो नॉर्मल ब्रीथ कर रहा है, मतलब थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है, उसको आवाज़ आ रही है बट वो नॉर्मल ब्रीथ कर रहा है, तो फिर आपको इतनी टेंशन लेने की बात नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट इज आई प्रॉब्लम्स। अब पग्स के अंदर जनरली क्या होता है कि क्योंकि उनकी जो फेस की शेप है, उसकी फेस की शेप की वजह से उनकी बल्जिंग आइज होती हैं। अब बल्जिंग आइज होने का नुकसान क्या है कि अगर इन केस पग्स के अंदर कोई भी स्किन प्रॉब्लम होती है जिसके अंदर उसको खारिश हो रही है, अब खारिश होने की वजह से वो खारिश करेगा, तो खारिश करने के चक्कर में वो कभी कभार क्या करता है, अपनी आई को रप्चर कर लेता है, जिसकी वजह से उसकी आंखों के अंदर कॉर्नियल अल्सर्स हो जाते हैं, जिनको आप देख सकते हैं कि जब जैसे अगर आपने कभी अगर ऑब्जर्व किया हो तो उसकी आईज जो है उसके अंदर ओपेकनेस मतलब वाइटनेस, धुंधलापन आना शुरू हो जाता है। तो वो बेसिकली अब उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि पहली बात तो ये कि अगर आपके पेट को अगर कोई स्किन प्रॉब्लम होती है जिसके अंदर उसको खारिश हो रही है, तो आप जल्दी से जल्दी उसको अपने नज़दीक के वेटनेरियन के पास लेके जाएंगे ताकि उसकी ये प्रॉब्लम जल्दी से जल्दी ठीक हो सके एंड उसकी वजह से उसकी आईज ना रप्चर हो। सेकेंड चीज़ आप क्या करेंगे कि आप उसके जो नेल्स हैं हमेशा ट्रिम करके रखेंगे। अब जो आईज रप्चर करने के अंदर सबसे जो मेजर रीज़न होता है वो ये होता है कि जो पग्स के जो नेल्स होते हैं वो बहुत बड़े होते हैं एंड बहुत शार्प होते हैं, तो जिसकी वजह से वो जब खारिश करते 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 गलती से उसकी आईज रप्चर हो जाती है।
तो इसके अलावा पग्स के अंदर केराटोकंजक्टिवाइटिस की बड़ी कॉमन प्रॉब्लम होता है। उसका अंदर होता क्या है कि जो हमारी आइज़ होती हैं, आइज़ के अंदर जनरली लैक्राइमल ग्लैंड जो है वो टीयर्स की प्रोडक्शन करते हैं। अब पग्स की जो माउथ की शेप इस तरीके की होने की वजह से क्या होता है कि जो उसके लैक्राइमल ग्लैंड के जो डक्ट है वो जनरली क्या होता है, वो ब्लॉक हो जाता है, जिसकी वजह से टीयर्स आने थोड़े कम हो जाते हैं, जिसकी वजह से उसकी आंखें ड्राई रहती हैं। अब वो ड्राइनेस की वजह से क्या होगा कि आपने अगर ऑब्जर्व किया हो तो पग्स की आंखों के अंदर गिद्ध, जिसको हम बोलते हैं येलो कलर का जो डिस्चार्ज होता है, वो गिद्ध की बड़ी प्रॉब्लम रहती है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि आप एक तो उसकी आइज़ को रेगुलर क्लीन करते रहें और एक रिफ्रेश टीयर्स आप जनरली डाल सकते हैं। नॉर्मल आई ड्रॉप्स होते हैं वो आप जनरली डाल सकते हैं, रिफ्रेश टीयर्स। नेक्स्ट प्रॉब्लम इज ओबेसिटी। पग्स के अंदर ओबेसिटी बहुत एक कॉमन इशू है। अब जैसे कि मैंने आपको लैब्राडोर्स वाली वीडियो में बताया था, जिसको कि आप यहाँ से देख सकते हैं कि लैब्राडोर्स और पग्स दोनों को हमको बहुत एक ना आदत होती है क्यूट देखने की, तो उस क्यूटनेस के चक्कर में हम उनको ज़्यादा खिला खिला के मोटा कर देते हैं। तो कभी भी आप अपने पग को मोटा नहीं करेंगे, क्योंकि मोटापे की वजह से और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, जैसे कि जॉइंट्स प्रॉब्लम की, जैसे जॉइंट्स की जो प्रॉब्लम होती है। अब जॉइंट्स के अंदर बेसिकली पग्स के अंदर क्या कॉमन है, वो है हिप डिस्प्लेशिया। अब जो पग्स जो मोटे होते हैं उनके अंदर हिप डिस्प्लेशिया की प्रॉब्लम और बढ़ जाती है। तो इसलिए आप कभी भी पग्स को मोटा नहीं करेंगे, उनको हेल्दी रखेंगे। हेल्दी आप उसको कैसे रखेंगे, उसको प्रॉपर डाइट प्रोवाइड करके। अब अगर सपोज आपके पास जो पग है वो ऑलरेडी मोटा हो चुका है, वो आप उसको चाहते हैं कि उसको पतला करना, तो उसके लिए आप दो चीज़ें बेसिकली कर सकते हैं। एक तो उसकी आप एक्सरसाइज बढ़ाइए, दूसरी चीज़ उसकी डाइट जो है उसकी डाइट को थोड़ा कम करें और उसकी डाइट के अंदर फैट परसेंटेज को कम करके उसकी डाइट के अंदर रफेज को बढ़ाएं। तो ये दो चीज़ें को आप करके आप उसकी जो उसका मोटापा है उसके मोटापे को कंट्रोल कर सकते हैं। एंड मोटापा एक ऐसी, ओबेसिटी एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसको अगर हमने टाइम से नहीं देखा तो ओल्ड एज के अंदर जाकर ये आपकी पेट की जो आपकी पग की जो बॉडी है उसके अंदर और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स को इन्वाइट कर देगा। तो इसलिए अच्छा ये है कि वो जब यंग एज के अंदर है इस प्रॉब्लम को अब यंग एज के अंदर ही उसको ठीक कर ले, इंस्टेड कि ओल्ड एज के अंदर जाके ये प्रॉब्लम को ठीक करना और भी मुश्किल हो जाता है। नेक्स्ट प्रॉब्लम इज पग डॉग एंसेफेलाइटिस। एंसेफेलाइटिस जो है पग्स की एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। इसके अंदर होता क्या है कि आपके जो पग डॉग है उसको फिट्स की प्रॉब्लम होती है, फिट्स में उसको दौरे पड़ते हैं। एंड इसके अलावा मसल इनकोऑर्डिनेशन, मतलब कि जब वो चलेगा स्टैगरिंग गेट होती है, मतलब चलेगा वो बहुत अजीब तरीके से चलेगा। तो ये होती किस एज ग्रुप के अंदर है, ये जनरली 6 महीने से लेकर 3 साल की एज ग्रुप के अंदर सबसे ज़्यादा होती है। होने को ये 6 महीने से पहले भी हो सकती है, 3 साल के बाद भी हो सकती है, लेकिन इस एज ग्रुप के अंदर ये बहुत कॉमनली हो जाती है। एंड इसके अंदर आप क्या देखेंगे, जो आपका पेट है, जो पग है, ये गोल गोल घूम रहा है, उसका जो हेड है थोड़ा टिल्टेड रह के थोड़ा वो गोल गोल घूम रहा है। अब एंसेफेलाइटिस की ट्रीटमेंट के लिए हम जनरली जो उसको दौरे पड़ते हैं पेट को, आपके पग को, उनको हम कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको इस वीडियो का कंटेंट अच्छा लगा एंड आप चाहते हैं कि मैं इसी तरीके से और वीडियोस बनाता रहूं वीकली इंटरवल पे, देन प्लीज डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल। एंड अगर आपके मन में आपके पेट के रिगार्डिंग कोई भी डाउट या कोई भी क्वेश्चन है, देन यू कैन आस्क मी इन दी कमेंट सेक्शन।